वालेकुम जी, मैं इस टाइम मौजूद हूँ आजाद कश्मीर के दूसरे आखिरी गांव और सबसे खूबसूरत गांव ताओबट में। कहते हैं कि रास्ते जितने भी मुश्किल हो, मंजिल उतनी ही ज्यादा हसीन होती है। बड़ी मुश्किल से कच्ची पक्की सड़क तय करके हम पहुंचे ताओबट, लेकिन यार यहाँ पे माशाल्लाह सुभान अल्लाह, यहाँ का जो व्यू है मैं आपको बता नहीं सकता। ये नीले दरिया, ये सरसब्ज पहाड़, और यहाँ पे यकीन माने जून जुलाई चल रहा है और सर्दी लग रही है। माशाल्लाह से आप जब भी कभी नीलम का ट्रिप करें तो ताओबट जरूर है। ताओबट आपने नहीं छोड़ना है। ताओबट से आगे भी 20 मिनट का रास्ता है ताओबट बाला के लिए। तो ये देख रहे हैं आप, ये किशन गंगा नदी बह रही है। यहाँ से आगे जाके नीलम हो जाता है और बहुत सारी नदियां मिलकर बकोल यहाँ के मुकामी बंदों के।